वैज्ञानिकों ने जमीन में इतना गहरा छेद किया कि नीचे से चीखें आने लगी। 1970 में रूस के वैज्ञानिकों ने धरती की गहराई जानने के लिए कोला सुपर डीप बोर होल नाम का प्रोजेक्ट शुरू किया। ड्रिल करते हुए 12 किलोमीटर नीचे तक पहुंच गए, लेकिन जब ड्रिल मशीन ने अजीब आवाजें रिकॉर्ड की तो वैज्ञानिकों ने कहा, हमें नीचे से इंसानों की चीखें सुनाई दी। कुछ ने कहा ये नरक का दरवाजा है, लेकिन जो रिकॉर्डिंग सामने आई वो किसी भी इंसान की रूह हिला देने के लिए काफी थी। इस आवाज को ध्यान से सुने। किरिश का सुनने का गाना, किरिश का सुना, किरिश का